तो अभी मैं आ चुका हूँ आमतौला में, जो कि मेरे घर से अराउंड 27-28 किलोमीटर होता है। तो आज मैं जा रहा हूँ बोक्खाली के लिए। जो ये पीछे वाला रास्ता है ये आता है बेहाला से डायरेक्ट, ये डायमंड हार्बर रोड है। और अभी वेट करते हैं सबको। तो यहाँ पे मीटअप टाइम था अराउंड 6, लेकिन अभी ऑलमोस्ट 6 हो गया, 6 क्रॉस हो गया, लेकिन अभी तक कोई भी नहीं आया। तो वेट करता हूँ और वो लोग 6:30 तक तो आ जाएंगे। उसके बाद फिर निकलेंगे यहाँ से डायरेक्ट बोक्खाली के लिए। तो चैनल के साथ बने रहिए और मिलते हैं एक्शन कैमरा में। और ये रहा राइडिंग ग्रुप। तो यहाँ से फ़िलहाल प्लान ये है कि हम लोग यहाँ से जाएंगे डायमंड हार्बर। वहाँ से फिर हम लोग ब्रेकफास्ट करेंगे और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। और ये होने वाला है एक दिन का ही राइड, मतलब सुबह को जा रहे हैं और शाम को ही लौट के आएंगे। तो ये बस एक दिन का राइड होने जा रहा है दोस्तों। तो ये जो रोड है ये है उष्टिया रोड। तो अभी हम लोग आ चुके हैं डायमंड हार्बर पे और ऑलमोस्ट हम लोग 40-50 किलोमीटर्स तो कवर कर लिए। सब निकल गए यहाँ से और मैं सबसे लास्ट में जा रहा हूँ। और देखते हैं आगे कहाँ है सब। ये देखो, ये अब हुआ ना कुछ बात। हम लोगों का ब्रेकफास्ट हो गया। हम लोग यहाँ पे कुछ बटर टोस्ट और चाय वाय पिए डायमंड हार्बर पे। और हम लोग फ़िलहाल जा रहे हैं बोक्खाली, जो कि यहाँ से अराउंड 80-82 किलोमीटर्स होगा। तो रास्ते में मिलते हैं। तो अभी हम लोग डायमंड हार्बर रोड से ही सीधा जा रहे हैं। यहाँ से सीधा जाएंगे तो काकद्वीप आएगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि दिस इज़ माई फर्स्ट राइड विथ माई बीस्ट। और मैं इतना ज़्यादा एक्साइटेड था कल आज ये राइड के लिए तो मैं सो ही नहीं पाया, ठीक से नींद नहीं हुआ मेरे को। फिर मैं सारा रात सोचता ही रहा कि कल राइड पे जा रहा हूँ, कल राइड पे जा रहा हूँ, कल राइड पे जा रहा हूँ। एंड आई वॉज सो एक्साइटेड कि मेरे को नींद नहीं हुआ अच्छे से। तो हम लोग काकद्वीप क्रॉस कर रहे हैं और बोक्खाली की तरफ जा रहे हैं। ये सामने एक ब्रिज आता है जहाँ से बहुत ही खूबसूरत सा एक व्यू आता है। ये हो गया ब्रिज। क्या कमाल का लग रहा है मित्रों, क्या कमाल का लग रहा है।
आ चुके हैं बोक्खली ब्रिज पे और यहाँ पे एक छोटा सा इंट्रोडक्शन होगा। इंद्राशीष चट्टराज और मेरा भी एक यूट्यूब चैनल है राइडर इंद्रो बोल के। डो नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल। एकदम भाई का चैनल सब्सक्राइब करो। और भाई के पास ये बाइक है डोमिनार 400। एक आगे मिलते हैं हमारे लीडर साहब से। Hi. भाई साहब नाम बोल दीजिए। Hi, this is Somnath. I am a soul rider. Riding is my passion. Enjoying. This is my first bike. হ্যালো গাইজ, আমি সৌরভ আর এটা আমার নন্দী হন্ডা SP125 আর থ্রিল টু ফিল দিস রাইড। Hi, this is Jerry here with my 220 Avenger on the way to Bokkhali right now on the Namkhana bridge, enjoying with the rest of the guys. Thanks a lot. परितोष कुमार, हम लोग मूव कर रहे हैं टुवर्ड्स नामखाना और हम लोग बकखाली जा रहे हैं। बहुत मज़ा आ रहा है। So many Sadhugan. I am from Kolkata and we are going to Bokkhali today. So now we are entering to Bokkhali. बीच है यहाँ पे। और उधर हम लोगों का ग्रुप का बैनर लगने वाला है, लोगो किया गया है, बैनर लगने वाला है। रेडी, आप सबको इंट्रोड्यूस करते हैं हमारा ग्रुप जो कि है सोल राइडर। से चीयर्स गाइस। और अगर आप लोग इस ग्रुप का मेंबर बनना चाहते हैं तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, नीचे नंबर दिया रहेगा। और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और क्या करें, बेल आइकन यस, ज़रूर कीजिए, ज़रूर कीजिए। ओके, फाइनली हम लोग फिर से लौट के होटल पे आए हैं। समुंदर पर जाके नहाना वगैरह हो गया। अभी होटल पे आ चुके हैं और खाना भी आ गया है। उधर हो रहा है वेज खाना और इधर हम लोगों का नॉन वेज खाना हो रहा है। तो अभी हम लोग चिकन ऑर्डर करे हैं और खाते हैं। खाने के बाद फिर से मिलते हैं मोटो ब्लॉग पे, बाइक पे। टिल देन सी या। और हम लोग यहाँ से निकल के अभी जा रहे हैं हेनरीज आइलैंड। हम लोग आए यहाँ पे बोक्खली पे, समुंदर में थोड़ा नहाए, फिर खाना पीना हुआ एंड देन और थोड़ा घूमेंगे इधर उधर और फिर जाएंगे घर।
तो अभी शाम का टाइम हो गया है 4:40 PM एंड वी आर रिटर्निंग बैक टू आवर होम। आप सबसे, जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था, मैं माइलेज टेस्ट के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, बहुत जल्दी बनाने वाला हूँ। ये वाला एपिसोड अपलोड हो जाए उसके बाद माइलेज टेस्ट का भी वीडियो मैं बनाने वाला हूँ। आप लोग बस साथ देते रहिए। आप सबसे फ़िलहाल के लिए बाय बाय, गुड नाइट, शब्बा खैर और भी जो जो बोलते हैं वो सब कुछ। बेसिकली ये वीडियो यहीं पे मैं ख़त्म करता हूँ। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।